अस्सलाम वालेकुम। तो आज वाली वीडियो में बात करने वाले हैं कैट्स टेलीग्राम प्रोजेक्ट के बारे में। ये जैसे हम अभी 2 दिन पहले हमने डॉग्स हाउस प्रोजेक्ट ज्वाइन किया था, ये सेम इसी तरह ये कैट्स टेलीग्राम प्रोजेक्ट। तो इसी को हम इस तरह ज्वाइन कर सकते हैं कि हमने अब चलते हैं हम टेलीग्राम में। तो जैसे हम टेलीग्राम में आ जाते हैं तो सेम डॉग्स हाउस प्रोजेक्ट की तरह इसका इंटरफेस है। तो जैसे हमने वो ज्वाइन किया था उस तरह हम इसको ज्वाइन कर सकते हैं। कैट्स टेलीग्राम प्रोजेक्ट को ज्वाइन करते वक्त हमें ये वाला इंटरफेस आता है जो हमें डॉग्स हाउस ज्वाइन करते वक्त आया था। पहले हमारी जो यहाँ पे अकाउंट की एज है वो पूछते हैं, फिर एक्टिविटी लेवल एनालाइज्ड, फिर टेलीग्राम प्रीमियम चेकड, फिर ओजी स्टेटस कंफर्म्ड। तो जैसे ये वाले हम इसको कंफर्म करते हैं तो हमारे सामने आ जाता है हमारा टेलीग्राम का एज। तो टेलीग्राम का अभी जो इसमें मेरा एज शो हो रहा है वो 2 ईयर्स है, और डॉग्स हाउस में मेरा शो हो रहा था 1 ईयर। तो चेंज भी हो सकता है, तो उसमें कोई मसला नहीं होगा। तो यहाँ में हम कंफर्म करेंगे। तो जैसे हम इसको कंफर्म करेंगे तो हमारे सामने ये कैट्स का रिवार्ड आ जाएगा। तो मेरे को जो कैट्स में अभी पॉइंट्स मिले हैं वो 707 है। तो एक दूसरे प्रोजेक्ट के बारे में बात करते हैं, तो वो है डक प्रोजेक्ट। तो इसको हम जैसे प्ले करते हैं तो हमारे सामने वही सेम इंटरफेस आ जाता है जो हमारे पास कैट्स और डॉग्स हाउस प्रोजेक्ट में आया था। इसमें जो मुझे पॉइंट्स मिले हैं वो 5090 मिले हैं। तो इसका भी वो सेम ही मेथड है जो हम ज्वाइन करते वक्त उसमें किया था डॉग्स हाउस और कैट्स में। इसमें पहले हमको ये वाला ऑप्शन आ जाएगा लेट्स गो वाला, तो हम इसको पहले क्लिक कर देंगे। फिर हमारे सामने वो चेकिंग वाला आएगा। उसके बाद हमारे सामने टेलीग्राम की एज आ जाएगी। तो इसमें मेरी जो एज दिखा रहा था वो 1 ईयर ईगो था। तो मैं इसको जैसे कंटिन्यू करता हूँ तो मेरे सामने ये वाला मेरा रिवार्ड आ जाता है। तो आपके सामने आपकी टेलीग्राम की एज के मुताबिक आपको रिवार्ड मिल जाएगा। तो इसमें हमको थोड़े पॉइंट्स ज़्यादा मिलते हैं उन दोनों प्रोजेक्ट्स से। आप लोग इन दोनों प्रोजेक्ट को कैट्स और डक प्रोजेक्ट को आप मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन से ज्वाइन कर सकते हैं और मेरे व्हाट्सएप ग्रुप से भी ज्वाइन कर सकते हैं। मेरे व्हाट्सएप ग्रुप को लाजमी ज्वाइन करें, वहाँ पे मैं डेली कॉम्बोज और छोटी मोटी अपडेट्स मैं वहाँ पे शेयर करता रहता हूँ। और आप लोगों को वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और मिलते हैं एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो में।